Hello students, so today we are going to continue with the chapter which we had started off last time, that is chapter of standard 10, science 2, chapter number 8. The name of the chapter was cell biology and biotechnology. Okay, now till now in this chapter we have studied about cell biology. What do we mean by cell biology? What is cytology? We understood about stem cells. We understood the importance of organ transplantation and organ donation. And then we started off with biotechnology, that is a technology which deals with living organisms. We understood the applications of biotechnology, the importance of biotechnology, the advantages of biotechnology, okay? And then we started, last time we started with the applications of biotechnology in the field of agriculture. How it has benefited in the production of, pesticide resistant plants, in the production of transgenic varieties, in the production of more yield producing plants. All this we studied in the last lecture. So today we will be continuing with the same thing, that what are the applications of biotechnology. We have finished with the applications of biotechnology in agriculture. Now let us see what are the applications of biotechnology in animal husbandry. Now what is animal husbandry? Animal husbandry is the science or the branch of agriculture which deals with rearing of animals. Now you all must have seen, when you see a farm, ek farm mein aap dekhte ho, wahan bahut sare animals bhi rehte hain. There are bullocks, there are cows, there are hen, all that. So basically ek allied occupation hai farmers ke liye. Farmers ka main occupation kya hai? Primary occupation is farming, is agriculture. बट ये उनके लिए एक एडिशनल ऑक्यूपेशन है, यू कैन सी एक साइड बिजनेस है जो वो करते हैं अपने फार्म पे ये सारे एनिमल्स रखते हैं. तो इससे उनको बेनिफिट क्या होता है? एक बेनिफिट तो ये एनिमल्स उनके फार्म में काम करते हैं, वन थिंग. सेकेंड थिंग, ये एनिमल्स से जो प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जैसे मिल्क मिलता है काउस और बफेलोज से, चिकन से जो एग्स मिलते हैं वगैरह, जो भी मिलता है दैट वो लोग खुद भी यूज़ करते हैं, दे कैन सेल दैट इन द मार्केट एंड मेक मनी आउट ऑफ इट. सो दैट इज अनदर डुअल बेनिफिट विच दे गेट थ्रू एनिमल हस्बेंड्री. एंड एनिमल हस्बेंड्री इन इट सेल्फ ऑल्सो इज अ वेरी बिग साइंस एंड अ वेरी बिग ऑक्यूपेशन. सम पीपल प्रैक्टिस ओनली एनिमल हस्बेंड्री ओनली एंड नॉट फार्मिंग. फार्म हाउसेज होते हैं उनके, जहाँ पे दे रेयर एनिमल्स एंड देन दे मेक मनी आउट ऑफ देम. ठीक है, तो ये एनिमल हस्बेंड्री में बायोटेक्नोलॉजी का क्या एप्लीकेशन है? तो देर आर टू वेज इन विच बायोटेक्नोलॉजी हैज बेनिफिटेड एनिमल हस्बेंड्री, एंड दे आर आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन एंड द सेकेंड वन इज मल्टीपल एम्ब्रियो ट्रांसफर. ओके, और इन शॉर्ट फॉर्म वी राइट इट एज MOET. ऑल राइट, सो द टू वेज इन विच बायोटेक्नोलॉजी इज यूज इन द फील्ड ऑफ एनिमल हस्बेंड्री इज आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन एंड मल्टीपल एम्ब्रियो ट्रांसफर. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस इन डिटेल. ओके, now firstly there is artificial insemination. Now first of all let us understand what do we mean by the word insemination. Insemination ka definition hai, it is the process by which the semen is deposited in the vagina. Now what is semen? Semen is a reproductive fluid which comes out of a male reproductive tract. Okay, when a male and a female come together, when they are mating, jabhi bhi ek male aur ek female saath mein aate hain and they are performing the act of reproduction, the reproductive fluid which comes out of a male reproductive tract is called as semen. And wo semen ke andar is sperms present hote hain, jo male gametes hote hain, they are present inside that fluid only. So what happens is that semen, okay, is deposited in the female reproductive tract through the vagina. Jo female reproductive organ hota hai vagina, उसके अंदर वो सीमन डिपॉजिट होता है एंड देन फाइनली वो जो स्पर्म्स होते हैं दे स्टार्ट एंटरिंग द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट एंड दे स्विम टिल द ओवम. जो थ्री इडियट्स में दिखाया था, वो स्पर्म रेस लगा के ओवम तक जाते हैं. दैट इज व्हाट इज बेसिकली इंसेमिनेशन, दैट इज द प्रोसेस बाय विच द सीमन इज डिपॉजिटेड इन द वेजाइना. अब ये नेचुरली कैसे होता है? व्हेन अ मेल एंड अ फीमेल मेट, दैट टाइम दिस प्रोसेस हैपेंस. बट व्हाट हैपेंस इन आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन इज दिस प्रोसेस इज डन आर्टिफिशियली. हाउ? यहाँ पे अगर आप समटाइम्स व्हाट हैपेंस इज, यू नो,
जो मेल होता है उसके पास जो स्पर्म्स होते हैं वो बहुत वायबल होते हैं। सीमन इज ऑल्सो नॉर्मल, हिज स्पर्म काउंट इज ऑल्सो नॉर्मल, बट ही इज नॉट एबल टू परफॉर्म द एक्ट ऑफ रिप्रोडक्शन। ही इज नॉट एबल टू डिपॉजिट द सीमन प्रॉपरली इन टू द वेजाइना। बट फिर ऐसे केस में क्या करते हैं, वॉट इज डन इज दैट सीमन इज टेकन फ्रॉम द मेल एंड इट इज आर्टिफिशियली इंजेक्टेड इन टू द फीमेल विद द हेल्प ऑफ इंजेक्शन एंड सिरिंज। तो काम तो वही है ना, हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है कि वो सीमन जो है जाके वेजाइना में डिपॉजिट होना चाहिए। तो अब वो नेचुरली हो या आर्टिफिशियली हो, डज इट मैटर? नो। सो वॉट इज डन इन एनिमल हस्बेंड्री, इंस्टेड ऑफ गेटिंग अ मेल एंड अ फीमेल एनिमल टुगेदर, वॉट दे डू इज इन बायोटेक्नोलॉजी दे कलेक्ट द सीमन फ्रॉम द मेल काउंटर पार्ट एंड दे इंजेक्टेड आर्टिफिशियली इन टू द फीमेल वेजाइना एंड देन फिर जो प्रोसेस का प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन होता है वो जैसे होता है वैसे कंटिन्यू होता है। सो दैट इज आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन इन विच द सीमन इज कलेक्टेड एंड आर्टिफिशियली इंजेक्टेड इन टू द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट। ओके, देन वी हैव समथिंग कॉल्ड एज मल्टीपल एम्ब्रियो ट्रांसफर। वॉट इज एम्ब्रियो? एम्ब्रियो इज द अनबॉर्न चाइल्ड। ओके, वेन फर्टिलाइजेशन हैपन्स एंड द मेल एंड द फीमेल गैमेट दे कम टुगेदर, दे join and they form the zygote, right? फिर वो जो zygote है वो multiply होते जाता है एंड आगे का बेबी प्रोड्यूस होते जाता है। तो ये जो डिफरेंट स्टेजेस है when that zygote multiplies and the unborn child, the baby is being produced, that is called the embryo stage. That life is called the embryonic life. Okay, when we are not born, when we are present in our mother's womb, we are said to be an embryo. So what is multiple embryo transfer? Now usually क्या होता है, one at a time only one embryo is produced, or sometimes two or sometimes three in an animal. इन ह्यूमन बींग्स 1, 2 और 3, बट इन एनिमल्स कितने होते हैं, 4, 5, 6, मतलब लिमिटेड नंबर होता है। बट वॉट इफ़ यू वॉन्ट मल्टीपल एम्ब्रियोज टू बी प्रोड्यूस, ऐसे केस में क्या कर सकते हैं? सो ऐसे केस में बायोटेक्नोलॉजी में क्या करते हैं, यू नो, बहुत सारे एम्ब्रियोज प्रोड्यूस करते हैं आर्टिफिशियली आउटसाइड, नॉट इनसाइड द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक, आउटसाइड ओनली इन अ टेस्ट ट्यूब और इन अ नो प्रॉपर लेबोरेटरी एनवायरमेंट, मेल और फीमेल गैमेट्स को साथ में लेके उनको मेट करते हैं एंड जाइगोट इज प्रोड्यूस एंड देन दैट जाइगोट इज अलाउड टू ग्रो फर्दर टिल इट रीचेज द एम्ब्रियो स्टेज, जब तक वो एम्ब्रियो के स्टेज पे पहुंच जाता है। एंड लाइक दैट मेनी एम्ब्रियोज आर प्रोड्यूस, 8 to 10 यूजुअली। एंड देन वॉट इज डन इज दीज 8 to 10 एम्ब्रियोज आर इम्प्लांटेड इनसाइड द फीमेल्स वूम थ्रू एन आर्टिफिशियल प्रोसीजर एंड फिर वो एम्ब्रियो जो होते हैं वो फीमेल के वूम में और ग्रो होते जाएंगे एंड फाइनली दे आर बॉर्न। सो दैट इज मल्टीपल, मल्टीपल मतलब क्या, मोर देन वन, मैनी। सो मैनी एम्ब्रियोज आर प्रोड्यूस आर्टिफिशियली एंड देन दे आर इम्प्लांटेड इन टू द मदर्स वूम एंड दिस हेल्प्स टू प्रोड्यूस मोर नंबर ऑफ ऑफ स्प्रिंग्स, यू अंडरस्टैंड? अगर जल्दी जल्दी ऑफ स्प्रिंग्स प्रोड्यूस होंगे तो वो लोग जल्दी जल्दी बड़े होंगे एंड देन वी कैन मेक प्रॉफिट आउट ऑफ देम मोर क्विकली एंड एट अ मोर हायर रेट एट अ फास्टर रेट। So that is what is multiple embryo transfer. So the two applications of biotechnology in animal husbandry are artificial insemination and multiple embryo transfer. Okay. Now, let us understand what are the applications of biotechnology in health and medicine. Okay, how has biotechnology helped one develop in the field of health and medicine? Now firstly, it has helped in the production of vaccines. Now what are vaccines? Sabne vaccination liya hoga, right, as kids when you were small. Now what are vaccines? Vaccines are basically a type of medicine, or they are given to stimulate your immunity, they are given to make your immunity stronger. जैसे अभी बोल रहे कोरोना वायरस का वैक्सीन बना दो, तो दे आर प्रेपरेशंस विच आर गिवन इन योर बॉडी टू मेक योर बॉडी स्ट्रॉन्गर, टू इंक्रीज योर इम्यूनिटी टू फाइट अगेंस्ट अ डिजीज, टू इंक्रीज योर रेजिस्टेंस, ऑल राइट? सो हाउ आर दीज वैक्सीन्स एक्चुअली मेड? नाउ लेट अस टेक वन सिंपल एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेते हैं पोलियो वैक्सीन, ठीक है? सबने लिया है, ये ऐड देखिए ना सबने, दो बूंद जिंदगी के। सो हाउ इज दिस वैक्सीन मेड? जो ओरिजिनल पोलियो का वायरस होता है, ठीक है, जिससे जिसके इन्फेक्शन अगर एक बच्चे को हो जाए तो उसको पोलियो हो सकता है, दैट पोलियो वायरस, ओके, दैट पोलियो वायरस इज टेकन, वो पोलियो वायरस को अटेनुएट करते हैं। नाउ व्हाट डू आई मीन बाय द वर्ड अटेनुएट? अटेनुएट मतलब उसको वीक करते हैं, ठीक है? इट इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग वायरस, उसकी जो पावर है उसको कम करते हैं यूजिंग लेबोरेटरी केमिकल प्रोसीजर्स। सो वॉट इज अटेनुएशन? इट इज़ द प्रोसेस ऑफ वीकनिंग दिस वायरस। सो दिस प्रोसेस इज द वायरस इज वीकेंड and then it is mixed with a liquid called as adjuvant, okay? This adjuvant is nothing but a liquid
एंड दिस लीड्स टू द प्रिपरेशन ऑफ आर वैक्सीन. सो कोई भी वैक्सीन ऐसी ही बनती है. जो भी बीमारी का आप वैक्सीन बना रहे हो ना, जैसे पोलियो का वैक्सीन बना रहे हो तो पोलियो वायरस लिया, टाइफॉइड का वैक्सीन बना रहे हो तो टाइफॉइड जो का जो बैक्टीरिया है वो लोगे, मतलब जो वो डिजीज़ का कॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है उसको हम लेते हैं, देन उसको अटेनुएट करते हैं. अटेनुएट करते हैं मतलब उसको वीक करते हैं, एंड देन इट इज़ मिक्स विद अ लिक्विड विच इज़ कॉल्ड एज एडजुवेंट, एंड देन दैट वैक्सीन इज प्रोड्यूस्ड. अब वो लिक्विड ही हमको देते हैं इधर विद द हेल्प ऑफ इंजेक्शंस, और जैसे ये पोलियो जो होते हैं वो ओरल ड्रॉप्स होते हैं. तो क्या होता है, जब भी हमने फर्स्ट टाइम वो वैक्सीन लिया तो हमारे बॉडी के अंदर क्या गया, एक्चुअली वो वायरस ही गया, राइट. वैक्सीन में था क्या, लिक्विड था और वो वायरस था, वो ऑर्गेनिज्म ही गया, वो वायरस ही गया. लेकिन क्या होता है, वो जो वायरस है इट हैज़ ऑलरेडी बीन वीकेंड टू अ सर्टन स्टेज, उसको ऑलरेडी बहुत वीक कर दिया गया. सो व्हाट विल हैपन इज इवन वेन दैट वायरस इज बीइंग इंसर्टेड इनटू आवर बॉडी इन द फॉर्म ऑफ वैक्सीन, हम लोग को वो बीमारी होगी नहीं. ऑब्वियसली पोलियो का वैक्सीन देने से पोलियो होता है क्या, नहीं होता है, बिकॉज वो जो वैक्सीन में जो ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर जो पावर थी डिजीज कॉज करने की उसको तो ऑलरेडी कम कर दिया गया है, इट हैज़ ऑलरेडी बीन अटेनुएटेड. सो वेन द वैक्सीन एंटर्स इन अ बॉडी वी डू नॉट गेट दैट डिजीज. बट फ़ायदा क्या होता है वैक्सीन देने का, हमारी बॉडी ना बहुत स्मार्ट होती है, मतलब वो जैसे ही देखती है कि कोई बाहर का बंदा हमारी बॉडी में आ रहा है, कोई फॉरेनर आ रहा है ना, तो वो फॉरेनर को मारने के लिए सोल्जर्स बना लेती है कि तुम अभी यहाँ पे आओगे नहीं, तो वो उसको पहचान जाती है एक ही बार में कि हाँ भाई ये फॉरेनर बंदा है, ठीक है, तो वो उसको मारने के लिए सोल्जर्स रेडी रखती है. तो वो एक बार आ गया और वो देखती है यार ये तो मुझे कुछ नुकसान नहीं पहुँचा रहा, ये वीक है तो बोलती चल तू रह ले, लेकिन वो देखती है कि ये फॉरेनर है, ये मेरी बॉडी, ये मेरे अंदर नहीं आना चाहिए. तो एक बार क्या होता है, हमारी बॉडी आर बॉडी सेल्स आइडेंटिफाई दैट पर्टिकुलर पैथोजन एज अ फॉरेन ऑर्गेनिज्म, ठीक है, एंड दे स्टार्ट प्रोड्यूसिंग एंटीबॉडीज अगेंस्ट देम. एंटीबॉडीज मतलब सोल्जर्स बना के रखते कि चल एक बार तो आया आया मैंने माफ़ कर दिया, फिर से आएगा ना तो मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं. फिर क्या होता है सेकेंड टाइम, जब नेचुरली अगर वो बच्चे को पोलियो वायरस का इन्फेक्शन हो गया लेकिन उस बच्चे ने पहले से पोलियो का वैक्सीन लिया था, अब ये जो बाहर से पोलियो उस पर अटैक करेगा वो तो स्ट्रांग वाला पोलियो होगा ना, उसको थोड़ी ना किसी ने बैठ के अटेनुएट किया या वीक किया. तो वो जब स्ट्रांग पोलियो वायरस उसकी बॉडी पर अटैक करेगा ना, तो उसकी बॉडी बोलेगी मैं तुझे जानती हूँ, तेरा रिश्तेदार यहाँ पे पहले भी आया था तेरी शक्ल वाला, और मेरे को लगा ही था तू फिर से आएगा, इसलिए मैंने तुझे मारने के लिए ऑलरेडी सोल्जर्स बना के रखे. तो दैट सोल्जर्स विल गो एंड अटैक दैट वायरस. तो इससे क्या होगा, आ बॉडी ऑलरेडी रिकग्नाइजेज व्हेन वी गेट अ वैक्सीन, our body already recognizes that pathogen and starts preparing antibodies, starts preparing soldiers to fight against the invading infection. So that is the importance of vaccination. So ये vaccine बनाने में भी biotechnology is being used, right? ये पूरा process biotechnology से तो हो रहा है, वो हम virus को ले रहे हैं adjuvant के साथ में mix कर रहे हैं and vaccine बना रहे हैं, this entire process is happening through biotechnology. Okay? So this is one application. अभी ये वैक्सीन्स में ना एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, देयर इज समथिंग कॉल्ड एज एडिबल वैक्सीन्स. नाउ व्हाट आर एडिबल वैक्सीन्स, एडिबल का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ एडिबल है मतलब क्या, हम वो चीज़ को खा सकते हैं, राइट. एनीथिंग विच इज एडिबल इज समथिंग विच कैन बी ईटन. सो ये जो कॉन्सेप्ट है एडिबल वैक्सीन्स का, दिस इज अ न्यू कॉन्सेप्ट विच इज कमिंग इन. अब तक ये वैक्सीन्स आए नहीं है, लाइक साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू मेक वैक्सीन विच कैन बी एक्चुअली ईटन, लाइक जो हमारे डेली फूड सब्सटेंसेज होते हैं ना उसी में दे आर ट्राइंग टू नो मेक काइंड ऑफ वैक्सीन के वो खाना खाने से हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी. वैसे एक एग्जाम्पल वो लोग पोटैटो प्लांट के साथ ट्राई कर रहे हैं, एंड इट इज कॉल्ड एज ट्रांसजेनिक पोटैटो. ओके, सो वॉट दे आर ट्राइंग टू डू इज दे आर ट्राइंग टू इनकॉर्पोरेट सम जीन्स इन दिस पोटैटो. ओके, जो पोटैटो प्लांट होता है हमारा, वो पोटैटो प्लांट के अंदर वो लोग ट्राई कर रहे हैं कुछ ऐसे जीन्स डालने के लिए जिसकी वजह से वो उसका रेजिस्टेंस बढ़ जाए, एंड व्हेन वी ईट दैट पोटैटो हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाए. सो दिस इज ऑल्सो अ थिंग विच इज स्टिल अंडर प्रोसेस विद द हेल्प ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ऑफकोर्स, विच इज पॉसिबल के हो सकती है ये चीज़, ठीक है. सो दिस वॉज वन एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी इन हेल्थ एंड मेडिसिन, दैट इज वैक्सीन्स. Then the second application is diagnosis and treatment.
So how does biotechnology help in diagnosis and treatment? Now first of all, what is diagnosis? कोई भी डिजीज को डायग्नोज करना मतलब क्या होता है? कोई भी डिजीज को आइडेंटिफाई करना, टू अंडरस्टैंड दिस इज मलेरिया, दिस इज टाइफॉइड, दिस इज दिस, दिस इज दैट. हाउ डू यू डायग्नोज इट? दैट इज कॉल्ड एज हाउ डू यू कम टू नो, दैट इज कॉल्ड एज डायग्नोसिस. तो हाउ हैज बायोटेक्नोलॉजी हेल्प अस इन डायग्नोसिस? अभी आपको अगर फीवर वगैरह आता है तो डॉक्टर सबसे पहले आपको क्या बोलते हैं? मेडिसिन देते नहीं जाता, फिर क्या बोलते? जाके ब्लड टेस्ट करवा के आओ, राइट? क्यों ब्लड टेस्ट करवाने बोलते? टू नो वेदर यू आर हैविंग एनी पर्टिकुलर इन्फेक्शन, वेदर यू आर हैविंग टाइफॉइड, मलेरिया और एनी सच इन्फेक्शन. इफ़ यू आर हैविंग टू रूल आउट दैट, यू आर आस्क्ड टू गेट अ ब्लड टेस्ट डन. अब वो ब्लड टेस्ट में होता क्या? आपका ब्लड लेके जाके वो ब्लड के साथ में लोग करते क्या? दैट ब्लड इज देन फर्दर सब्जेक्टेड टू फर्दर कल्चर मीडियम एंड ग्रोथ. मतलब देखना, उसको ऑब्जर्व करते हैं वो लोग यूजिंग माइक्रोस्कोप टू सी वेदर दे कैन सी एनी ग्रोथ इन इट, कोई ऑर्गेनिज्म उसमें ग्रो हो रहा है कि नहीं. तो ये सारी चीज़ में भी बहुत सारे बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोसीजर्स यूज होते हैं. विद द हेल्प ऑफ दैट ओनली वी आर एबल टू अंडरस्टैंड कि व्हाट इज़ द इन्फेक्शन विच हैज़ अटैक्ड योर बॉडी. एंड ट्रीटमेंट में भी, नॉट ट्रीटमेंट में के लिए क्या होता है, जो मेडिसिंस बनती है उन मेडिसिंस को बनाने में भी बायोटेक्नोलॉजी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है. ठीक है, लाइक इफ़ यू सी मैनी आयुर्वेदिक एंड मैनी होम्योपैथिक मेडिसिंस, हाउ आर दे प्रोड्यूस? दे आर प्रोड्यूस यूजिंग नेचुरल थिंग्स, राइट? आयुर्वेदिक मेडिसिन एंड होम्योपैथिक मेडिसिन, दे आर नॉट प्रोड्यूस यूजिंग एनी काइंड ऑफ केमिकल्स और एनी थिंग. दे आर प्रोड्यूस यूजिंग ऑल नेचुरल प्लांट्स, एनिमल्स. सो दे आर अगेन प्रोड्यूस यूजिंग लिविंग ऑर्गेनिजम्स, राइट? वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के ऊपर बहुत सारे प्रोसीजर्स किए जाते हैं आफ्टर विच दैट मेडिसिन इज प्रोड्यूस. सो अगेन इन डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट ऑल्सो बायोटेक्नोलॉजी हैज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. ओके, then the third application of biotechnology in health and medicine is the making of interferon. Now what are interferons? These interferons are a special type of proteins. Okay, they are a special type of proteins. And what do these interferons do? These interferons are basically used in the treatment of cancer. People who have cancer, they are given these interferons which prevents the multiplication of cells in their body. Cancer mein kya hota hai? Hamare cells bahut fast fast multiply hone lag jate hain. So what do these interferons do? These interferons prevent the excess multiplication of cancer cells in your body. Was about applications of biotechnology in the field of health and medicine. Now let us understand the application of biotechnology in industries. Okay, or the application of biotechnology in industries is also called as white biotechnology. All right, it's called as white biotechnology. So what is the application of biotechnology in industries? Okay, many industrial products, जैसे industry में जो भी products बनते हैं, generally they require a lot of chemical processes to be done. And these processes are very very expensive in general. But nowadays biotechnological ways are being used to produce these products because of which cost बहुत कम हो गया है. Okay, and the expenses have reduced. जैसे एक example है alcohol. Generally alcohol बनाने के लिए बहुत सारे chemicals and chemical procedures लगते हैं. But now alcohol is being produced from molasses. Molasses is a form of sugar, okay? And isme the microorganism which is being used is yeast. So basically what does this yeast do is this yeast causes fermentation of molasses and sugar which causes its conversion to alcohol. So basically this is an example in which how an industrial product like alcohol is being produced using biotechnology. So basically industrial biotechnology includes all the many such examples in which living organisms are used for production of industrial products. Then the next application of biotechnology is in related to environment, or you can say environmental biotechnology.
Now, what is environmental biotechnology? How can biotechnology help in conservation of environment and protection of environment? इसका बहुत ही major example है use of biotechnology in sewage treatment. Now, what is sewage treatment? हमारे houses से या industry से जो भी waste water निकलता है, okay, that is called as sewage. Now, what ये सारा पानी जाता कहाँ है? हमारे bathrooms वगैरह से जो भी waste water निकलता है, it is directly going into the lakes, it is directly going into the rivers. Now, what is happening is, अगर ये पानी जो सुवेज वाटर है इसको डायरेक्टली लेक्स वगैरह में रिलीज करने से क्या हो रहा है, यू नो, जो इस अब ऑब्वियसली ये जो वेस्ट वाटर है इसके अंदर भी बहुत सारे हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होंगे. सो व्हेन दे आर रिलीज इनटू द वाटर बॉडीज, व्हाट इज हैपनिंग इज वो लोग जाके वो वाटर का पूरा ऑक्सीजन कंज्यूम कर ले रहे हैं. तो बिकॉज ऑफ विच वो वाटर बॉडी का ऑक्सीजन कम हो जा रहा है. वाटर बॉडी का ऑक्सीजन कम होने की वजह से क्या होगा, जो बेचारे वो वाटर बॉडी में रहने वाले एक्चुअल प्लांट्स है या एक्चुअल फिशेज है, एक्चुअल जो एक्वेटिक लाइफ है, उनके लिए ऑक्सीजन नहीं बच रहा है एंड इट इज़ एंडेंजरिंग देयर लाइफ, राइट? क्यों? बिकॉज ये जो हमारे सीवेज में रहने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थे, उन्होंने सारा ऑक्सीजन कंज्यूम कर लिया. तो इसका सोल्यूशन क्या है? सो इन ऑर्डर टू फाइंड अ सोल्यूशन फॉर दिस बायोटेक्नोलॉजी इज बिंग यूज. तो क्या हो रहा है, यू नो, अभी इन हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मारने के लिए सम यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर बिंग यूज. जैसे कि एग्जाम्पल ऑफ सच माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इज सूडोमोनास. सो वॉट इज बींग डन इज, पहले क्या होता था, ये जो सूवेज वाटर है वो डायरेक्टली रिवर्स या लेक्स में छोड़ देते थे. बट नाउ बिफोर वी डायरेक्टली रिलीज दैट वाटर इन दैट सीवेज वाटर इन टू प्योर वाटर बॉडीज, उसको पहले एक सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में डालते हैं. ओके, दीज वाटर बाजा हमारे जो वॉशरूम के पाइप है, दे आर कनेक्टेड टू ट्रीटमेंट प्लांट्स कॉल्ड एज सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स. एंड वॉट हैपन्स इन दो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स, दो दैट सीवेज वाटर इज ट्रीटेड यूजिंग दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स लाइक सूडोमोनास. तो ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को उन वाटर में डालते हैं. तो क्या होता है, दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स गो एंड किल ऑल द हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स विच आर प्रेजेंट इन दैट वाटर. यू अंडरस्टैंड, मतलब सीवेज में जो भी हार्मफुल चीज़ें थी उनको जाके ये यूजफुल चीज़ें मार देंगी. एंड देन वंस दैट वाटर इज कम्प्लीटली ट्रीटेड, फिर उसको हम वाटर बॉडीज में रिलीज करते हैं ताकि वो ऑक्सीजन लेवल कम ना करें. ऑल राइट, तो इस तरह से एनवायरमेंट को हम कंजर्व करते हैं. वी आर कंजर्विंग आर वाटर बॉडीज, वी आर प्रिवेंटिंग वाटर पॉल्यूशन, वी आर प्रोटेक्टिंग आर एक्वेटिक लाइफ. ओके, इन दिस मैनर वी आर प्रोटेक्टिंग आर एनवायरमेंट यूजिंग बायोटेक्नोलॉजी. देन सो एंड देन देर इज़ वन मोर लास्ट एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी विच इज़ कॉल्ड एज फूड बायोटेक्नोलॉजी. सो वॉट इज फूड बायोटेक्नोलॉजी? बायोटेक्नोलॉजी इज ऑल्सो यूजफुल इन द प्रोडक्शन ऑफ वेरियस फूड प्रोडक्ट्स विच वी ईट. जैसे इसका एग्जाम्पल है योगर्ट, देन देर इज विनेगर, ओके, देन देर इज ब्रेड. Now these are very common things which we eat, yogurt, bread, vinegar, you know, सबके घर में use होता है ये सब. So all these things are produced using microorganisms. अभी what is yogurt? Yogurt is दही. दही कैसे बनती है? दूध से दही. How is it made? There is a bacteria called as lactobacillus. You all have studied in your standard 9 in chapter useful and harmful microbes. What does that lactobacillus bacteria do? It causes fermentation of milk. वो milk के जो proteins होते हैं उनको coagulate कर देता है, जिसकी वजह से that milk gets converted into curd. तो again this is a process which is being done using a natural microorganisms. कोई यहाँ पे chemicals वगैरह use हो रहा है क्या? नहीं. So it is again an example of biotechnology. सिमिलरली ब्रेड भी कैसे बनता है? इट इज़ मेड यूजिंग द बैक्टीरिया सैकेरोमाइसिस सर्वेसिए. वो फर्मेंटेशन करता है, इसी वजह से ब्रेड बनता है. सो ऑल दीज डेली फूड प्रोडक्ट्स ऑल्सो लाइक योगर्ट, विनेगर एंड ब्रेड, दे आर ऑल्सो मेड यूजिंग बायोटेक्नोलॉजी. सो विद दिस वी कंप्लीट विद द एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड, नाउ वी ऑल नो इन इंडिया आर प्राइमरी ऑक्यूपेशन इज एग्रीकल्चर, राइट? मेजॉरिटी ऑफ द इंडियन पीपल आर एंगेज इन एग्रीकल्चर, नॉट इन सिटीज बट इन विलेजेस. एंड इन इंडिया मेजॉरिटी ऑफ द ज्योग्राफिकल एरिया इज कवर्ड बाय विलेजेस. तो विलेजेस में आप जाओगे तो मेजॉरिटी ऑफ पीपल का ऑक्यूपेशन क्या है? एग्रीकल्चर. हमारी इकोनॉमी को सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन कौन सी फील्ड देती है? एग्रीकल्चर देती है कम्पेयर टू एनी अदर फील्ड, राइट? एंड ऑब्वियसली इफ देर इज नो एग्रीकल्चर, वेयर विल वी गो, वॉट विल वी ईट, राइट? सो आर एंटायर लाइफ इज डिपेंडेंट ऑन एग्रीकल्चर.
नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी हाउ हैज़ एग्रीकल्चर डेवलप्ड ओवर ऑल दीज ईयर्स, मतलब क्या क्या एडवांसमेंट्स हुए इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर. सो टुडे इंडिया इज़ वन ऑफ द लीडिंग कंट्रीज. इंडिया इज़ द सेकेंड लार्जेस्ट एग्रीकल्चरल नेशन इन द वर्ल्ड. द फर्स्ट लार्जेस्ट एग्रीकल्चरल नेशन इज़ रशिया. आफ्टर दैट द सेकेंड लार्जेस्ट एग्रीकल्चरल नेशन इज़ इंडिया. नाउ व्हाई इज़ इट सो, मतलब कैसे हुआ ये, व्हाट आर द वेरियस स्टेजेस विच इंडिया हैज़ गॉन थ्रू, व्हाट आर द डिफरेंट टेक्निक्स विच इंडिया हैज़ अडॉप्टेड, दैट वी विल बी स्टडिंग. नाउ सबसे पहले वी विल बी स्टडिंग अबाउट समथिंग कॉल्ड एज ग्रीन रेवोल्यूशन. नाउ रेवोल्यूशन का मतलब क्या होता है? रेवोल्यूशन मतलब नो टू ब्रिंग अबाउट अ रेवोल्यूशन मीन्स टू ब्रिंग अबाउट अ सडन चेंज, टू ब्रिंग अबाउट अ सडन एडवांसमेंट. एडवांसमेंट उसको हम लोग बोलते हैं रेवोल्यूशन. जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन वगैरह हुआ था ना हिस्ट्री में, पूरा मतलब नो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो गया, मतलब इंडस्ट्रीज डेवलप हो गई. वैसे इंडिया में एक रेवोल्यूशन हुआ था जिसको बोलते हैं ग्रीन रेवोल्यूशन. नाउ व्हाई ग्रीन रेवोल्यूशन? बिकॉज इट इज़ रिलेटेड टू एग्रीकल्चर विच इज़ ग्रीनरी, राइट? So this happened immediately after independence, that is after 1947. So what happened after 1947 is obviously India azad ho gayi. So sab log bahut khush ho gaye. So I mean to say like everybody were very happy. Things started getting settling down. Then many people you know started migrating to India and coming settling over here. Jiski wajah se India ka population bahut zyada badhne lag gaya. अब कैसे हो गया? इंडिया का पॉपुलेशन तो बढ़ रहा था बट इतने सारे पॉपुलेशन को सेटिस्फाई करने के लिए देर वॉज नॉट इनफ फूड. वाई देर वॉज नॉट इनफ फूड? बिकॉज इन स्पाइट ऑफ बींग इनफ ऑफ लैंड वॉज देर बट पीपल वर नॉट नोइंग हाउ टू यूज़ दिस लैंड, हाउ टू ऑक्यूपाई दिस लैंड. मतलब दे डिड नॉट नो द मेथड्स ऑफ फार्मिंग. इतना लैंड था, इतना फर्टाइल सॉइल था बट उसको यूज़ कैसे करें उसकी नॉलेज ही नहीं थी. सो इन नाउ जो वो टाइम पे हमारे लीडर्स थे दे रियलाइज कि हमारे पास मटेरियल्स आ रहा है बस हमें यूज़ करना नहीं आता है. सो दे डिसाइडेड टू टेक हेल्प ऑफ फॉरेन कंट्रीज. सो देर वॉज दिस पर्सन, इंडिया डिसाइडेड टू टेक हेल्प ऑफ फॉरेन कंट्रीज. सो देर वॉज दिस साइंटिस्ट हु इज वॉज कॉल्ड एज डॉक्टर नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग. ओके, he was a doctor, he was an agriculturist, he had studied about agriculture. So he came to India and he explained people ki hum kaise hamare agriculture ko advance kar sakte, okay? And he introduced new methods and new techniques which we could use in our agriculture. And iski wajah se kya hua, do crops ki yield hamari bahut zyada badh gayi, that is rice and wheat. Okay, India became one of the leading producers of rice and wheat in the world. Ek time tha jab uske paas usko kuch samajh mein nahi aa raha tha Indians ko ki kya khaye, क्रॉप्स ग्रो कैसे करें. एंड देन आफ्टर दिस ग्रीन रेवोल्यूशन इट टुक मैनी एफर्ट्स. ओके, लाइक उन्होंने बहुत स्टडी किया, लोगों ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए, बहुत मेहनत की एंड दैट अल्टीमेटली मेड इंडिया वन ऑफ द लीडिंग प्रोड्यूसर्स ऑफ वीट एंड राइस इन द वर्ल्ड. एंड टिल नाउ इंडिया इज वन ऑफ द लीडिंग एग्रीकल्चरल नेशंस इन द वर्ल्ड. ओके, सो दैट वॉज ग्रीन रेवोल्यूशन एंड इट वॉज ऑल ड्यू टू द एफर्ट्स ऑफ डॉक्टर नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग एंड ही इज नोन एज द फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन. ओके, that was green revolution. Now वैसे ही एक और revolution हमारी country में हुआ. जिसको हम लोग बोलते हैं white revolution. Now green revolution was related to agriculture and agricultural production. वैसे ही white revolution is related to milk. Milk white होता ना color में, तो मिल्क प्रोडक्शन. तो इंडिया का मिल्क, नाउ टुडे इंडिया इज वन ऑफ द लीडिंग प्रोड्यूसर्स ऑफ मिल्क आल्सो इन द वर्ल्ड. तो ये कैसे हुआ? दिस हैपेंड बिकॉज ऑफ मिल्क रेवोल्यूशन, सॉरी बिकॉज ऑफ वाइट रेवोल्यूशन. सो देर वॉज अनदर पर्सन अ फॉरेनर हु वॉज कॉल्ड एज डॉक्टर वर्गीस क्यूरिन एंड एन इंडियन पर्सन कॉल्ड एज डॉक्टर स्वामीनाथन. नाउ बोथ ऑफ देम they actually took efforts to increase the milk production in India. Okay, उन्होंने try find out किया कि कैसे हम अलग अलग techniques use कर सकते हैं जिसकी वजह से हमारा milk production increase हो and that led to a great increase in milk production. Like इतना के वो time पे it is said that one of the great leaders he had made a statement कि हम इस तरह से white revolution करेंगे कि इंडिया में दूध की नदियाँ बहेगी and actually that is true. Today we have so much of milk, we are one of the leading producers of milk in the world. All right, and वो time पे अमूल जो है, all of you all know what is अमूल ना. अमूल का full form क्या है? आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड. That time this was founded.
and this basically helped a lot in increasing the milk production. Okay. Then there is something called as blue revolution. अब blue क्या होता है? Blue is water. अब water के अंदर क्या होती है? हमारी aquatic life. So blue revolution is something which is related to pisciculture. Now what is pisciculture? Pisciculture is the science which deals with rearing of fishes and aquatic life. Obviously fishes की भी कितनी economic demand है market में. Many people have fishes as their staple diet as well. तो फिशेस का yield इंक्रीज करने के लिए जो मेथड्स लिए गए थे या फिशेस को हम अलग अलग वैरायटी की फिशेस कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, फॉर दैट द एफर्ट्स वर टेकन ऑन द ब्लू रेवोल्यूशन एंड द गवर्नमेंट लॉन्च्ड अ मिशन कॉल्ड एज द नील क्रांति मिशन. ओके, द नील क्रांति मिशन एंड इन अकॉर्डेंस विद दिस मिशन एंड ब्लू रेवोल्यूशन ऑल द एफर्ट्स वर टेकन इन ऑर्डर टू इंक्रीज द yield ऑफ फिशेस. So we learned what was green revolution, white revolution and blue revolution. So these three were very important revolutions which took place in Indian history. So now, right now what are the efforts which are being taken for Indian agriculture? See, right now Indian agriculture is on a very good stage. But एक जो majority major problem हम face कर रहे हैं is the use of chemical fertilizers. तो use of chemical fertilizers जो है वो बहुत बढ़ गया है. Why are chemical fertilizers being used? Obviously to get a better yield, right? But उसका disadvantage क्या हो रहा है? वो soil की fertility को कम कर रहा है. Soil में जो useful microorganisms है, it is harming them. तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए क्या किया जाए? सो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए ऑर्गेनिक फार्मिंग इज़ बीइंग यूज. आप लोग मॉल में जाओगे तो देखोगे यू सी दिस इज़ ऑर्गेनिक फूड, दिस इज़ ऑर्गेनिक फ्रूट, दिस इज़ ऑर्गेनिक वेजिटेबल. व्हाट इज़ ऑर्गेनिक? ऑर्गेनिक इज़ समथिंग विच इज़ ग्रोन यूजिंग नेचुरल मेथड्स एंड नॉट केमिकल मेथड्स. सो ऑर्गेनिक फार्मिंग इज़ अ मेथड ऑफ फार्मिंग वे ओनली नेचुरल मेथड्स आर यूज, लाइक नो केमिकल्स आर यूज. जैसे हमने पढ़ा ना जो अलग अलग बैक्टीरिया होते हैं, राइजोबियम होता है, देन वी लर्न अबाउट बैसिलस थुरिंजियंसिस. सो वॉट डू दीज ऑल दीज थिंग्स डू? दे बेसिकली एक्ट एज फर्टिलाइजर्स ओनली. जो एक केमिकल काम करेगा वही काम ये लोग करते हैं. Obviously the process is a little slow compared to chemical, but it is very very useful and जो crop भी उससे produce होता है, it is very very healthy to eat compared to a crop which is produced using chemical farming. So इसीलिए now organic farming बहुत ज़्यादा promote हो रहा है. Even in villages it is being promoted on a large scale. Then another thing which we are trying to do is we are trying to increase the yield of our medicinal plants. We know India mein medicinal plants ki bahut variety hai. Ayurveda is a science which has originated from India itself. We have Tulsi, we have Adatoda, we have Ashoka, we have countless variety of medicinal plants. Like itna hai ki logo ko pata bhi nahi hai. And these plants have cure for many diseases which have been labeled as incurable by modern medicine. Okay, modern medicine ke paas answer nahi hai, but these plants can cure them. सो बेसिकली यू नो इन द फील्ड ऑफ मेडिसिन ऑल्सो, इसीलिए हम मेडिसिनल प्लांट्स का भी अभी कल्टिवेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है. बिकॉज पीपल हैव स्टार्टेड रियलाइजिंग द इम्पॉर्टेंस ऑफ दीज मेडिसिनल प्लांट्स एंड हाउ दे कैन वर्क वंडर्स. इवन बहुत सारी मॉडर्न मेडिसिन की जो दवाइयाँ हैं दे आर प्रोड्यूस्ड यूजिंग दीज नेचुरल मेथड्स ओनली. देन फ्रूट्स, फ्रूट्स से भी हम लोग कितनी सारी चीज़ें बना सकते हैं, लाइक जैम्स, पिकल्स, चॉकलेट. सो मेनी थिंग्स आर मेड फ्रॉम फ्रूट्स. तो अपार्ट फ्रॉम ग्रोइंग वेजिटेबल्स एंड अदर स्टफ, मेनी पीपल आर नाउ फोकसिंग ऑन ग्रोइंग मोर एंड मोर वैरायटी ऑफ फ्रूट्स एंड दोज फ्रूट्स आर बीइंग प्रोसेस्ड. दे आर बीइंग प्रोसेस्ड टू मेक वेरी वैरायटी ऑफ थिंग्स लाइक जैम्स, पल्स वगैरह जो भी है. सो इस तरह से वी आर ट्राइंग टू ग्रो मोर एंड मोर इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर यूजिंग नेचुरल एंड बायोटेक्नोलॉजिकल मेथड्स. सो विद दिस वी कंप्लीट विद दिस चैप्टर. And it was all about how living organisms can help, you know, to revolutionize the entire picture of the universe and to help our economy too.